जाजपुर कालबैशाखी तांडव जनकर मृत्यु होता बेले अन्य जड़े गुरुतर भाव आहत होती। वज्रपात दादा मृत्यु घटी बेले पुत्रा गुरुतर अवस्था चिकित्साधीन अच्छी। मृतकों बयस 35 वर्ष होता बेले से दुर्योधन धल पुओ मनोज धल बोली जमापड़ी। सूचना अनुसार मनोज पुत्रा बिलरू गाई धरी घर को फेरुले। से समय हठात कालबैशाखी सह प्रबल वर्षा और घड़घड़ी होता। एपरिक वज्रपात होता। वज्रपात दादा पुत्रा उभय गुरुतर होते। स्थानीय लोके तुरंत उभय को उद्धार कर चिकित्सा डाक्तखाना भर्ती करते। मनोज को डाक्तर मृत घोषणा करते गुरुतर पुत्रा को जाजपुर जिला मुख्य चिकित्सालय भर्ती करा। घटना पर अंचल में शोकर छाया खेली जाइए। मृतक परिवार को सरकारी सहायता जोगाई देबाकू दाबी होउछि। घटना मेघ जो उठे से गोरु पाला कर गोरु जगी से गोरु गोड़े मेघर पलि आसला दौड़ी आसला मारिदे घड़घड़ी मार्च कौन आम कौन से थिनु से बिलर पड़े आम दौड़ी देखिनु दी जन दादा पुत्रा दी से चाष कर ये रोजगारिया पुओ चाष करे। घटना से गोरु गोड़े जाइए से बाप दादी पुत्रा जाइए लाइटिंग दादा से स्पट मरी जाइए पुत्रा आडमिशन घरे नुहे खाली आम से पंचायत भी सकाकूल परिवेश एवं समस्ते अच्छा बहुत मानसिक भारसाम्य हर सब परिवार लोक अच्छा भाई दी जन भाई बड़ भाई जन कम करती बस रे तो से भुवनेश्वर फेरुंट सान भाई जी पाराक्रांत हो मझिया भाई से बर्तमान घर को नहीं परिवार बाबा माँ एक्सपायर कर केमी से परिवार भल रमी सहयोग हाथ बढ़े आम नवेदन करुँ यार तुरंत सट आउट हो कथा को आम सरकार पाखे आपूर्ति कर। जाजपुर कृष्णचंद्र नायक रिपोर्ट खबर ओडिशा।